जी, आज जो हम लोग का चैप्टर है वो है चैप्टर 3, और चैप्टर 3 का नाम है जी फिजिबिलिटी एनालिसिस। हम लोग के पास आइडिया आ चुका है, हम लोग के जहन में आइडियाज आ चुके हैं, लेकिन अब उस आइडिया के हमने फिजिबिलिटी एनालिसिस करना है। होता क्या जी, हम लोग के पास आइडियाज तो काफ़ी आ जाते हैं कि अच्छा ऐसे भी कर सकते हैं, वैसे भी कर सकते हैं। सोशल ट्रेंड से आ सकता है, इकोनॉमिक ट्रेंड से आ सकता है कि प्रॉब्लम सॉल्व कर दी हमने, कि हाँ ये भी तो प्रॉब्लम है, लोगों को प्रॉब्लम होती है, मुझे प्रॉब्लम हुई है। लेकिन अब चेक करना है कितना फिजिबल है, कितना प्रैक्टिकल है, कितना पॉसिबल है उसको बनाना। ऐसा ना हो कि लोग उसको यूज ही ना करना चाहें। वो प्रॉब्लम तो सॉल्व करता हो, लेकिन शायद लोग यूज़ करना चाहें, महंगा बहुत ज़्यादा हो, या उसमें ऑलरेडी बहुत ज़्यादा लोग हों उस फील्ड में जो आपको आने ना दें, माफिया हो, और बहुत से फैक्टर्स हैं, उनको हम डिस्कस करते हैं वन बाय वन। जी, तो सबसे पहले कि व्हाट इज फिजिबिलिटी एनालिसिस। फिजिबिलिटी एनालिसिस इज द प्रोसेस इन विच यू फाइंड आउट वेदर योर बिजनेस, वेदर योर आइडिया इज वाइबल और नॉट। मतलब वही जो हमने पहले डिस्कस किया था कि आइडिया फिजिबल है या नहीं, प्रैक्टिकल है या नहीं, पॉसिबल है या नहीं, ये हम यहाँ इसमें डिस्कस करते हैं। इसमें फिर आप इवेल्युएशन करते हैं, आप रिसर्च करते हैं, अपने मेंटोर से पूछते हैं, अपने फाइनेंशियल रिसोर्सेज चेक करते हैं कि ये चीज़ बन भी सकती है या नहीं। वैसे तो एज एन एंटरप्रेन्योर जो जो मुश्किल आए आपको उसको ओवरकम करना चाहिए। ये एक वीडियो लिंक लगाया है जी कि फिजिबिलिटी एनालिसिस की इम्पोर्टेंस क्या है, वीडियो देखें। लेकिन वीडियो के बाद आपने ये सोचना है कि व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन फिजिबिलिटी एनालिसिस एंड योर बिजनेस प्लान। दोबारा सुन लें जी, देर इज ए डिफरेंस बिटवीन ए फिजिबिलिटी एनालिसिस एंड अ बिजनेस प्लान। आप बताएं, सोचें कि इन दोनों में डिफरेंस क्या है। Pat and Paul are two Irish entrepreneurs who run successful internationally focused manufacturing companies. Both have new product ideas. Pat was really confident that he understood his customer, so he began to invest in manufacturing. He had some really expensive brochures and marketing materials printed, he advertised in the trade media, and spent a lot of his company's money at the very early stages. After a few months, a few orders began to trickle in. He couldn't figure out why his sales weren't much higher, so he spent more money on marketing and advertising, but with little effect. Paul, on the other hand, decided to invest his first 3 months to complete a feasibility study before he invested any capital in his new product idea. He went and spoke to potential customers, asked them what they thought of his new product idea, showed them a prototype of the new product, and recorded their feedback. He looked at his competitors, assessed what they were doing, and who their customers were. He estimated what resources he would need to launch the new product and, most importantly, how much this would all cost him. Following his research, Paul launched a product that responded exactly to what the market wanted and immediately saw a high level of sales come in. A few months pass and Pat and Paul run into each other. They talk about their businesses and new products. Paul tells Pat about his feasibility study and how it changed his route to market strategy. Pat realizes his mistake. In a last-ditch attempt, before giving up on his new product, Pat decided to conduct a feasibility study. Like Paul, he looked at his customers and what they wanted. He looked at his competitors and researched what made his product unique. He looked at the market, determined where he fit, and how much of the market share he could gain over the next 12-month period. 6 months later, Pat and Paul meet again. Pat's discovered that neither his product, nor price, nor its promotion were the problem. In fact, his product had huge market potential, and with proper approach to market that... See, that was Pat's big issue. He took the wrong route to market. Otherwise, his new product would have been far more successful and profitable. Having a great new product idea is only the first step. Feasibility studies help you to learn about your market, your customers, and your product. चलिए जी, नेक्स्ट हम लोग के पास है जी कि फिजिबिलिटी एनालिसिस कब करनी चाहिए। ऑफ कोर्स, ऑब्वियसली जब आपके आइडिया बिल्कुल फ्रेश हो, बिजनेस बिल्कुल स्टार्ट करने से पहले, बिजनेस प्लान बिल्कुल बनाने से पहले आपको फिजिबिलिटी एनालिसिस करना है। क्योंकि अगर किसी जगह आपको
लगता है कि ये आइडिया पॉसिबल नहीं होगा तो आपको वो आइडिया ड्रॉप कर देना चाहिए और किसी और आइडिया की तरफ जाना चाहिए। तो स्टार्टिंग में बिल्कुल आपको फिजिबिलिटी एनालिसिस करना चाहिए। आगे हम लोग के पास कंपोनेंट है फिजिबिलिटी एनालिसिस के। देखें जी, ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पे इन दिस बॉक्सेस, फोर बॉक्सेस, ये है जी कंपोनेंट आपके फिजिबिलिटी एनालिसिस के। प्रोडक्ट सर्विस जो आप चीज़ बेच रहे हैं, जिसका आइडिया है उसकी फिजिबिलिटी एनालिसिस, जिस मार्केट या जिस इंडस्ट्री के लिए उनका फिजिबिलिटी, आपकी ऑर्गेनाइजेशनल फिजिबिलिटी एंड योर फाइनेंशियल फिजिबिलिटी। अगर तो ओके है उसको प्रोसीड कर दें, अगर ओके नहीं है तो ड्रॉप द आइडिया एंड लुक फॉर अनदर आइडिया। ओके, ये यहाँ पे जो चार चीज़ें हैं उसको यहाँ दोबारा से मेंशन कर दिया गया, प्रोडक्ट, ऑर्गेनाइजेशनल, इंडस्ट्री एंड योर फाइनेंशियल। चलें, अब ये अगेन ये हर एक चीज़ें हैं इसमें, ये फिजिबिलिटी एनालिसिस के कंपोनेंट हैं और हर एक कंपोनेंट के फर्दर और कंपोनेंट्स हैं। जैसे कि फर्स्ट वन यहाँ पे देखें, पार्ट वन, ये पार्ट वन है आपका प्रोडक्ट सर्विस फिजिबिलिटी एनालिसिस। ये है जी पार्ट वन, प्रोडक्ट फिजिबिलिटी, और इसके फर्दर दो पॉइंट्स हैं आपके डिजायरेबिलिटी एंड डिमांड। अब इन दोनों में डिफरेंस क्या है? प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि नीड, वांट एंड डिमांड होती है। अब यहाँ बात की जा रही है जी आपके डिजायरेबिलिटी एंड डिमांड के। पहले ये डिस्कस करते बनाते हैं, क्योंकि इसका पर्पस है कि हमें चेक किया जाए कस्टमर, जो जो हमने आइडिया सोचा है क्या वो कस्टमर की डिज़ायर या डिमांड है भी या नहीं, कस्टमर परचेज करना चाहेगा अभी या नहीं, अगर नहीं करना चाहेगा तो क्यों नहीं, उसके रीज़न क्या है। तो उसके लिए हमें पता होना चाहिए कि इन दोनों में डिफरेंस क्या है, डिज़ायरेबिलिटी एंड डिमांड। इन दोनों में डिफरेंस ये है, मैं आपको एग्जांपल से समझाता हूँ। ये देखें जी, ये है जी BMW, एक्सपेंसिव वन, और ये है जी हम लोग पास कल्टक्स। ये देखिए जी, हम लेना तो चाहते हैं, जिससे हम लोग को डिज़ायर है, लेकिन चूंकि बहुत से फैक्टर्स बीच में आ सकते हैं, मे बी आपके फाइनेंशियल कंस्ट्रेन हो, या मे बी हम कहें कि पाकिस्तान में चलाना ठीक नहीं है, या पाकिस्तान में यू नो डेंजरस है इतना शो ऑफ करना, कुड बी एनी अदर रीजन। तो हम ये ज़्यादा लोग पाकिस्तानी लेना पसंद करते हैं। अगर मिडिल क्लास की बात की जाए तो मिडिल क्लास की डिज़ायर है ऑफ कोर्स, लेकिन मिडिल क्लास की डिमांड ये है। अगर आप नेक्स्ट पे आए, देखिए डिफरेंट वॉचेज हैं अभी, शायद दोनों एक कुछ लोगों की दोनों डिमांड हो, डिज़ायर हो, शायद कुछ लोगों की दोनों ही डिज़ायर ना हो। जो ऑफिस गोइंग है उनकी डिज़ायर होती होगी यार ये फैंसी सी वॉच पहने, लेकिन उनकी डिमांड क्या होगी, हम ये एक फॉर्मल सी वॉच लेते हैं जो ऑफिस में भी चलेगी। तो इस तरह से हमने डिज़ायर और डिमांड चेक करने होते हैं। डिज़ायर मीन कि लोग लेना चाहते हैं लेकिन वो लेते नहीं हैं, डिमांड जो लोग एक्चुअली डिमांड करते हैं, जो परचेज करते हैं, बहुत से फैक्टर्स हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप देखिए मैंने यहाँ पे लगाया है सैंडल्स, लगाई हील लगाई हुई है, तो ये जो फैंसी सी हील है शायद किसी की डिज़ायर हो, लेकिन शायद कोई लेना ना चाहे, क्योंकि शायद इस वजह से ना लेके शायद लुक ऑकवर्ड और लोग क्या कहेंगे, ठीक है, तो शायद वो ना ले, शायद उनकी डिज़ायर हो लेकिन डिमांड ना हो, शायद उनकी डिज़ायर भी ना हो, ये भी हो सकता है। तो हमने ये फाइंड आउट करना है। अब एक ये भी एक फनी व्यू में मैंने लगाया है कि अक्सर आपने देखा होगा लोग ऐसी स्टाइल में भी जीन्स पहनते हैं, पैंट्स पहनते हैं, शायद इनको देख के कोई हो जो चाहता हो कि यार मैं भी ऐसी पहनता हूँ, बहुत कूल लगूंगा, तो डिज़ायर हो शायद उनके, लेकिन शायद डिमांड ना हो, या किसी की, काफ़ी लोग ऐसे भी जिनके डिज़ायर भी नहीं होगी और डिमांड भी नहीं होगी। लेकिन अगेन हमें पता है कि हर सेगमेंट जो कि डिफरेंट होता है, तो हर सेगमेंट के लिए उनकी डिज़ायर डिमांड डिफरेंट होती है। अब डिज़ायरेबिलिटी चेक कैसे होगी जी? जो हमने सबसे पहले जो हमने डिस्कस किया था इससे पहले चैप्टर में, कि हम ट्रेंड्स चेक करते हैं, उन ट्रेंड से नंबर वन हमें आइडिया होता है कि लोग ये डिज़ायर होगा, क्योंकि सोशल ट्रेंड इस तरफ जा रहा है, इकोनॉमिक ट्रेंड इस तरफ जा रहा है, तो इससे हमें आइडिया होता है कि डिज़ायरेबिलिटी है। हम प्रॉब्लम सॉल्व की तरफ जाते हैं,
तो उससे हमें आइडिया होता है कि लोगों को वो क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं, क्या ट्रेंड के मुताबिक है, क्या प्रॉब्लम सॉल्व करता है, क्या लोगों को एक्साइट करता है। तो उससे हमें पता रहता है कि इसकी डिजायरेबिलिटी है। यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन अभी हम देखना है कि इसकी डिमांड भी है या नहीं। जो डिजायरेबिलिटी आ जाती है, लेकिन डिमांड चेक करना कुछ मुश्किल होता है। ये जो पहले हमने चैप्टर में डिस्कस किया था कि आइडिया हम लोगों ने जहन में आ गया, वो डिजायरेबिलिटी की हद तक ठीक है, अब डिमांड चेक करना है। अब देखें, ये जो हमने पहले प्रीवियस चैप्टर में ये जो मैंने आपको सब पिक्चर्स दिखाई थी, ये प्रोडक्ट डिजायर की है। ठीक है, वी ऑल गॉट एक्साइटेड आफ्टर वॉचिंग द आइडियाज, ओके, बट वी ऑल्सो हैव टू सी, ऑल्सो हैव टू चेक कि हम लोग कस्टमर के ये डिमांड भी है या नहीं है। वाकई परचेज करना चाहेंगे क्या? वाकई हम ये कब आप परचेज करना चाहेंगे क्या? वाकई गन सब सेव लेना चाहेंगे या नहीं? अच्छा, अब इसी में अभी हम डिस्कस करें, डिजायरेबिलिटी ही चेक कर रहे हैं। इसमें हम डिजायरेबिलिटी चेक करने के लिए नेक्स्ट हम बनाते हैं कॉन्सेप्ट टेस्ट। कॉन्सेप्ट टेस्ट हम लोग का एक पेज की स्टेटमेंट होती है। ये देखिए, एक पेज की स्टेटमेंट है। उस स्टेटमेंट में हम लोग अपना आइडिया कंसाइज फॉर्म में एक पेज पे मेंशन कर देते हैं कि आइडिया कहाँ से आया, टारगेट किसके लिए होगा, उसमें डिफरेंस पॉइंट क्या है। तो वो उसका फायदा ही होता है कि हम अपने मेंटोर्स को, अपने सीनियर्स को दिखा सकते हैं। वो उस आइडिया से फर्दर सजेस्ट कर सकते हैं कि और क्या इसमें आप लोग चेंज कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, यहाँ पे बताया गया है, इन्होंने न्यू बिजनेस आइडिया कॉन्सेप्ट बताया है, न्यू वेंचर फिटनेस ड्रिंक। एक ऐसा कैफे इन्होंने इंट्रोड्यूस करवाना है जिसमें आपको फिटनेस ड्रिंक्स ही मिलेंगे, और उन उन लोगों के लिए होगा जो फिटनेस रहना चाहते हैं, जो स्पोर्ट्स लवर्स हैं। और इसके साथ खास बात क्या होगी कि उनके जो एलसीडी लगी है उसमें सिर्फ स्पोर्ट्स के चैनल्स होंगे। ये उनको भी अट्रैक्ट करेगा जो मैचेस देखना चाहते हैं, स्पोर्ट्स देखना चाहते हैं, जो रेसलिंग देखना चाहते हैं, और साथ में अपने आप को फिट रखना चाहते हैं। तो ये उनके लिए उन्होंने बनाया गया है। ठीक है, तो इसमें ये वन पेज का बना दिया लोगों ने। आप किसी को भी दिखाएंगे तो उसमें आप कुछ चेंजेस या अपडेट कर सकते हैं। अब है जी, हमने डिमांड चेक करनी है। हम नंबर वन, हम अभी नंबर वन ही डिस्कस कर रहे हैं, प्रोडक्ट और सर्विस की डिमांड एंड फिजिबिलिटी, डिजायरेबिलिटी। डिजायरेबिलिटी ओके ओके। अब है जी डिमांड। डिमांड के लिए हम क्या कर सकते हैं? नंबर वन सबसे इम्पोर्टेंट यही है कि हम सर्वे करवा सकते हैं। सर्वे इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग टू आइडेंटिफाई द डिमांड ऑफ द कस्टमर। या हम जा सकते हैं जी लाइब्रेरी में, या गम शू रिसर्च। अब गम शू रिसर्च क्या होती है, इसको अभी हम डिस्कस करते हैं, तो आपको आइडिया हो जाएगा। नंबर वन है जी बाइंग इंटेंशन सर्वे। हमेशा से होता है जी, इसमें मुश्किलात भी बहुत होती हैं, कस्टमर के फेक रिस्पॉन्स भी आते हैं। इसके लिए फुल अलग सब्जेक्ट है जी रिसर्च, कि रिसर्च होती क्या है, सैम्पलिंग कैसे होती है, किस कस्टमर को चूज करना है, क्या टाइमिंग होनी चाहिए, क्या मेथड होना चाहिए, ये सब रिसर्च मेथड में डिस्कस किया जाता है। बहरहाल, ये एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट जिससे हम कस्टमर के इंटरेस्ट को फाइंड आउट करते हैं कि जो डिजायरेबिलिटी है प्रोडक्ट की, जो हमने सोची है आइडिया, क्या वो कस्टमर लेना चाहेगा या नहीं। अब इसके लिए हम सर्वे करवाते हैं। सर्वे में कस्टमर पूछ हम स्टेटमेंट लिख देते हैं कि ऐसी चीज हो जिससे आपका ये बेनिफिट हो जाए, वो चीज वो गुना बाय इट और नॉट, कस्टमर के हाँ डेफिनेटली नहीं सोचूंगा। तो उससे हमें आइडिया हो जाता है कस्टमर के इंटेंशन क्या है। अगर इससे भी हमें आइडिया ना हो तो हम लाइब्रेरी इंटरनेट में सर्च कर सकते हैं कि ऑलरेडी इस पे किसी ने रिसर्च की है या नहीं रिसर्च की। अगर रिसर्च की तो कहाँ तक रिसर्च की है, और उसमें फर्दर हम क्या चीज ऐड कर सकते हैं। एक कॉन्सेप्ट है जी गम शू। गम शू का मतलब है डिटेक्टिव, इन्वेस्टिगेटर, जो चीजों की क्लूज ढूंढता है। अब बेहतरीन वे ये भी है कि आप गम शू बन जाए, लोगों से पूछें। जैसे कि यहाँ पे बताया गया है, अगर तो हमें बच्चों के एजुकेशनल टॉयज में कोई आइडिया चाहिए, सो बेस्ट वे इज टू स्पेंड अ वीक विद द किड्स। आपको आइडिया होगा कि जो बच्चे हैं वो किस तरह से खिलौनों के साथ इंटरेक्ट करते हैं, और क्या चीज़ उनको परेशान करती है, क्या चीज़ में वो खुश रहते हैं, तो उससे आपको आइडिया मिल जाएगा। जैसे मैं अक्सर कहता हूँ कि अगर आपने आइडिया सोचना है बिजनेस का, तो अपनी जो
रूटीन की लाइफ है वो लिखना शुरू कर दें, और बाद में लिखें क्या क्या प्रॉब्लम फेस करते हैं, कहीं ना कहीं आपको आइडिया मिल जाएगा। फिर उसके बाद आप अगेन सर्वे करवा, एक तो होता है ना कि सर्वे आप करवाएं जो शॉप्स में जाते हैं, एक है जी आप स्ट्रीट्स पे चले जाएं, लोगों से पूछना शुरू कर दें, जो मिले आपको उससे आप पूछना शुरू कर दें। इसको कहते हैं रैंडम सैम्पलिंग, हर एक से डिफरेंट डिफरेंट पूछना शुरू कर दें, आपको डिफरेंट डिफरेंट आंसर्स आएंगे। अगर ये फर्स्ट वन ओके है, सेकंड वन हम लोग का था इंडस्ट्री टारगेट मार्केट फिजिबिलिटी एनालिसिस। अब हमने इंडस्ट्री का एनालिसिस करना है कि जिस इंडस्ट्री में हम लोग एंटर होने जा रहे हैं क्या क्या हो भी सकते हैं या नहीं, या क्या पॉसिबल भी है या वाइबल भी है या नहीं। इंडस्ट्री क्या होती है जी? इंडस्ट्री होती है एस इंडस्ट्री होती है कि ऐसी ग्रुप ऑफ फर्म्स कंपनीज जो सिमिलर प्रोडक्ट या सर्विस प्रोड्यूस कर रही होती हैं। जैसे कि पब्लिशिंग इंडस्ट्री की बात की जाए, उसमें पब्लिशिंग में काफ़ी चीज़ें हैं हम आपके पास, न्यूज़ जैसे हम बात करते हैं न्यूज़पेपर्स, ठीक है, न्यूज़पेपर्स में काफ़ी न्यूज़पेपर्स हैं हम लोग के पास, जंग है, ठीक है, उसमें जो लोग ऑलरेडी काम कर रहे हैं वो कितने एस्टेब्लिश हैं, क्या उसमें इनोवेशन की ज़रूरत है या नहीं, अगर उस इंडस्ट्री में जाना है हमें कितना पैसा चाहिए, कैसी रेपुटेशन चाहिए, ठीक। इसके साथ इन आईटी की इंडस्ट्री है और भी बहुत सी इंडस्ट्री है, मैंने सिर्फ अभी दो एग्जांपल लिखे, अभी मैंने आगे भी और एग्जांपल्स आपसे पूछनी है, तो इस वजह से दो एग्जांपल्स मैंने अभी यहाँ पे लिखी है। कॉस्मेटिक्स की इंडस्ट्री है, फूड इंडस्ट्री है, टेलीकम्युनिकेशन है। अब हमने ये देखना है कि जिस इंडस्ट्री में हम लोग जा रहे हैं कि वो उस उसकी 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 वर्थ उसकी उसके कंपोनेंट्स क्या हैं, और उस कंपोनेंट को किस तरह से हम टेस्ट कर सकते हैं। इससे कंपोनेंट है ना जी कि उस इंडस्ट्री में हम लोग के लिए कितनी अट्रैक्शन है और कितना इजी है उस इंडस्ट्री में एंटर होना, यहाँ इनको वैसे मेंशन करना चाहिए था। और साथ में हम लोग का जो टारगेट ऑडियंस है, टारगेट मार्केट है, उसमें हम लोग के लिए अट्रैक्शन क्या है। इंडस्ट्री में अट्रैक्शन ऐसे ही होगी कि अगर तो इंडस्ट्री बाय द वे इंडस्ट्री के इन डेप्थ डिस्कशन जो है ना वो आने वाले चैप्टर में होगी। इससे बेस्ट वे टू आइडेंटिफाई अट्रैक्टिव इंडस्ट्री इज थ्रू ए फाइव फोर्सेस मॉडल, वो अभी यहाँ पर डिस्कस नहीं किया गया, वो अलग से एक चैप्टर है, वो डिटेल में डिस्कस होगा। तो फाइव फोर्सेस एक मॉडल है जिसके थ्रू हम इंडस्ट्री की अट्रैक्टिवनेस चेक करते हैं। लेकिन बहरहाल हम और बहुत से वेज हैं, जैसे कि क्या इंडस्ट्री न्यू है या ओल्ड है, क्या इसमें कंपटीशन में बहुत से जाइंट कंपनी है या नहीं, और क्या इसमें अभी इनोवेशन आई है या नहीं, तो इस किस ट्रेंड में है, क्या ट्रेंड चल रहा है या नहीं, तो इसको देखते हुए हम चेक कर सकते हैं हाँ इसमें हम एंटर हो सकते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा गया है कि इंडस्ट्री न्यू है या ओल्ड है, डिक्लाइन की तरफ जा रही है, हम यहाँ एंटर हो सकते हैं या नहीं, इसका प्रॉफिट मार्जिन कितना होता है, इसमें जो इसके सप्लायर्स कैसे हैं। जैसे एक है जी ग्रीन इंडस्ट्री, ग्रीन इंडस्ट्री दुनिया में न्यू इंडस्ट्री है और काफ़ी इन हो चुकी है, लोग काफ़ी इसमें चीज़ें बना रहे हैं, इसमें इलेक्ट्रिसिटी भी क्लीन एंड ग्रीन इलेक्ट्रिसिटी आपने सुना होगा वो भी इसी में आ जाती है, तो दुनिया इस तरफ जा रही है जी, इसमें काफ़ी पोटेंशियल है। इसी तरह से आप इसमें आप बहुत से लोग बहुत से आइडियाज़ आते हैं और हर कोई इसमें एंटर हो सकता है। फिर एजुकेशन इंडस्ट्री है, और सोचिए एजुकेशन इंडस्ट्री में एंटर हो सकते हैं या नहीं पाकिस्तान में, क्योंकि तो बहुत मुश्किल है इस इंडस्ट्री में एंटर होना। जगह जगह आपको स्कूल्स मिल जाते हैं, कॉलेज मिल जाते हैं, यूनिवर्सिटी मिल जाती है, फिर रूल्स एंड रेगुलेशन इतने मुश्किल होते हैं इसको फॉलो करना होता है, और इसमें सस्टेन करना बहुत मुश्किल होता है, तो ऐसी इंडस्ट्री बहुत मुश्किल है एंटर होना। फिर शुगर इंडस्ट्री आप लोग की है, फिर ऑर्गेनिक है, ऑर्गेनिक भी बहुत इन हो चुकी है जिन जो नेचुरल चीज़ें हम यूज़ करते हैं मेडिसिन में भी,
कॉस्मेटिक्स में भी ऑर्गेनिक बहुत ज़्यादा इन हो चुकी है। फिर हम लोग का है जी टारगेट मार्केट, हम जिन लोगों के लिए चीज़ें बना रहे हैं उन वो कस्टमर किस तरह के हैं, कस्टमर वो सेगमेंट किस तरह का है जिसके लिए हम कुछ चीज़ बनाते हैं उसको हम कहते हैं टारगेट ऑडियंस, टारगेट मार्केट। हर एक के लिए हम चीज़ें नहीं बनाते हैं, डिफरेंट लोगों के लिए डिफरेंट चीज़ें बनाते हैं क्योंकि हर एक की नीड वांट डिमांड डिफरेंट होती है। ये है जी कि जो भी इफेक्टिव आपका सेगमेंट है, इफेक्टिव मार्केट है, टारगेट मार्केट, वो चेक करने के लिए ये कुछ पॉइंट्स हैं। मयरेबल मतलब हम उसको मयर कर सकते हैं, काउंट कर सकते हैं कि कितने हैं, उनकी प्रोफाइल क्या है, परचेजिंग पावर उनकी किस तरह है, क्या हम इस चीज़ें मयर कर सकते हैं, काउंट कर सकते हैं, तो इसका मतलब एक अच्छा सेगमेंट है। एसेसिबिलिटी मतलब हम उनको रीच कर सकते हैं, हम उनको पहुंच हम उनको सामान पहुंचा सकते हैं या नहीं, ऐसा ना हो कि ऐसे जैसे आपने सुना होगा देखा होगा एक्सपीरियंस किया होगा कि डीएचए की जो शॉप है, डीएचए में जो कैफे है वो दूर मजंग या जोहो टाउन तक होम डिलीवरी नहीं करते। ठीक है, तो क्यों? क्योंकि उनकी वो टारगेट ऑडियंस नहीं है, वो वहां तक पहुंच नहीं सकते, पहुंच सकते लेकिन पहुंचने में इतना फायदा नहीं है, टाइम बहुत कंज्यूम होगा, पेट्रोल बहुत यूज होगा। फिर है जी सब्सटैंशियल, मतलब सब्सटैंशियल मीन्स कि क्या वो प्रॉफिटेबल है या नहीं, इतने ज्यादा हैं लोग कि क्या हमें प्रॉफिट दे सके। जैसे कि हमने इसे पहले चैप्टर में डिस्कस किया था कि लेफ्ट हैंड के लिए अलग से चेयर बनाए जाएं, तो क्या लेफ्ट हैंड वाले इतने हैं कि हमें प्रॉफिट दे सके। डिफरेंस डिफरेंशिएट करता हो एक सेगमेंट दूसरे से, ऐसा ना हो कि हर आपने कोई ऐसा आइडिया सोचा है जिस जो एक जिसकी नीड वांट दूसरों को एक सेगमेंट को दूसरे से डिफरेंशिएट नहीं करती तो फायदा नहीं है। मतलब आपने ये सोचना है ना कि जो आपने चीज़ बनाई है वो इन सेगमेंट के लोगों के लिए बनाई है जो ये चीज़ यूज़ करते हैं, और एक्शनेबल मतलब ऐसा चीज़ बनाएं जो आप कस्टमर को सर्व कर सकते हो और कस्टमर आगे से उसको परचेज करना भी चाहे, एक्शन भी लेना चाहे। ओके जी, दो पॉइंट खत्म। नेक्स्ट है जी ऑर्गेनाइजेशनल फिजिबिलिटी एनालिसिस, मतलब आपके जो ऑर्गेनाइजेशन है वो जो लोग हैं जो ऑर्गेनाइजेशन की चीज़ें हैं वो कितने फिजिबल हैं। इसमें फाइनेंशियल रिसोर्सेज के अलावा बात की जाती है, यहाँ पे आपको दिखा भी देते हैं। ये है जी दो कंपोनेंट आपके ऑर्गेनाइजेशनल फिजिबिलिटी एनालिसिस के। क्या है जी आपके पास मैनेजमेंट की प्रोवेस है और आपके रिसोर्स सफिशेंसी है। मैनेजमेंट प्रोवेस समझ लें जी के एंटरप्रेन्योरियल स्किल्स ही आपकी, या टॉप मैनेजमेंट की बात की जा रही है, आपके जो लेबर हैं आपके जो लोअर मैनेजमेंट है उसकी बात नहीं की जा रही है यहाँ पे। मतलब आपके एंटरप्रेन्योरियल स्किल्स और पैशन, आपके जो पैशन है जो मैनेजमेंट का क्या वही है जो आपका है, ये समझ लें आपके, ये समझ लें आपके दोस्त आपके साथ स्टार्ट करते हैं, आपके जो सीनियर्स हैं आपके इर्द गिर्द लोग हैं, क्या आप उनको जब आइडिया बताते हैं क्या वो भी आपके साथ मिलकर काम करना चाहते हैं, वो भी कहते हैं कि वो भी इतना ही एक्साइटेड है जितना आप हैं। तो टॉप मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, अगर टॉप मैनेजमेंट भी आपका साथ देती है तो बहुत इम्पॉर्टेंट बहुत यूजफुल हो जाता है आप लोगों के लिए बिजनेस को आगे लेके चलना। रिसोर्सेज क्या है, रिसोर्सेज अदर देन कैश, कैश के अलावा क्या कोई ऐसे रिसोर्सेज हैं जो आपको उस आइडिया के लिए बेनिफिट दें। यहाँ पे लिखा गया कि आपको जगह ऐसी मिल जाए, अफोर्डेबल जगह मिल जाए, सस्ती जगह मिल जाए, गवर्नमेंट की उसमें सपोर्ट हो, लोग आपको अच्छे मिल जाए, लोग काम करना चाहें, आपने कोई डिफरेंट से नाम सोच लिया है, इसमें और चीज़ें मेंशन नहीं, इसमें भी आप लिख सकते हैं कि जगह आपको ऐसी मिल जाए, इसमें लिखा है कि अफोर्डेबल जगह मिल जाए, लेकिन ये भी देखें जगह ऐसी मिल जाए जो आपके टारगेट ऑडियंस के बहुत पास हो, ये चीज़ें भी बहुत काउंट करती हैं। आपको सप्लायर्स बहुत अच्छे मिल गए जी,
आपके लिंक्स बहुत ज़्यादा हैं लोगों से, ये भी बहुत मैटर करता है। लिंक्स ज़्यादा हो तो आपको आइडिया को प्रमोट करने में आसानी हो जाती है। फिर लास्ट वन हम लोग के पास है फाइनेंशियल फिजिबिलिटी। फाइनेंशियल फिजिबिलिटी मीन्स कि आपके पास फाइनेंशियल रिसोर्सेज क्या हैं बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए। इसके लिए आपके पास है कि आपको टोटल कैश कितना चाहिए, ज़्यादा पैसे चाहिए, कम पैसे चाहिए। बहुत से आइडियाज़ होते हैं कि जो आपको बहुत कम पैसे में भी चल जाते हैं। लोग अक्सर सर्विस प्रोवाइड करते हैं, उसमें मिनिमम कॉस्ट लग जाती है, या लोगों को चीज़ें दिखा के लोगों से एडवांस लेके फीस पटेल्स करके दे देते हैं। बहुत से ऐसे आइडियाज़ हैं जिसमें आपको कैश बहुत कम यूज़ करना पड़ता है। आजकल तो चलता ही है कि कम या कैश यूज़ किया जाए या अपना कैश ना ही यूज़ किया जाए। और बहुत सी चीज़ें जिसमें बहुत ज़्यादा कैश यूज़ होता है, फैक्ट्रीज जैसे आप देख लें, अगर आपने टेलीकॉम अगर आपने बैंक बनाने हैं, टेली कम्युनिकेशन में जाना है, उसके बहुत पैसा चाहिए आपको। फिर अजी आपके फाइनेंशियल परफॉर्मेंस ऑफ सिमिलर बिजनेसेस, जो सिमिलर बिजनेस है, सेम जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग है, उसमें लोग किस तरह से पैसे कमा रहे हैं और कितना उसमें प्रॉफिट है। इसमें अक्सर लोग यूट्यूब में ना इस पे वीडियोस बनाते हैं, बताते हैं आप लोगों को कि ये बिजनेस है, इस बिजनेस में कितना प्रॉफिट है और लोग किस तरह से पैसे कमा रहे हैं। जैसे मैं आपको छोटी सी एग्जाम्पल बताऊँ कि अगर वैसे तो जो न्यू का रेशियो है वो 25% से 35% तक लोग लेते हैं। अगर आप सेकेंड हैंड बिजनेस करते हैं तो उसमें आपका कमाल है कि आपने चीज़ों को किस तरह से ठीक करते हुए, अपडेट करते हुए उसको बेचना है। उसमें 100% 200% प्रॉफिट भी निकल आता है। तो दिस इज द एंड ऑफ द चैप्टर। इसमें हम अपने आइडिया है उसको चेक करते हैं कि आइडिया से लिंक जो कंपोनेंट है उसकी फिजिबिलिटी क्या बन सकती है, फिजिबिलिटी एनालिसिस। वैसे आपको मैं बताऊँ कि एज एन एंटरप्रेन्योर मुश्किल आती है, कोई चीज़ परफेक्ट नहीं होती है, ये चीज़ें परफेक्ट नहीं होती हैं। अक्सर अक्सर एंटरप्रेन्योर ऐसे भी करते हैं कि सिर्फ आइडिया सोचते हैं और आइडिया सोचने के बाद कुछ मोटी मोटी चीज़ें चेक करते हैं कि हाँ ये भी ठीक है, लोग लेना चाहेंगे, तो उसको जंप कर देते हैं उस आइडिया में। जब उस बिजनेस में जंप करते हैं तो उसमें उनको आइडिया होना शुरू हो जाता है, ये प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम है, उस प्रॉब्लम को सॉल्व करना शुरू कर देते हैं और फिर भी कामयाब हो जाते हैं। अक्सर लोग समझते हैं वो ये फेलियर है, उसको लोग गिव अप कर जाते हैं, लेकिन जो एंटरप्रेन्योर है उसको फिर आइडिया को लेके ही चलते कि हाँ मुझे तो अब एक्सपीरियंस हो गया। तो डिफरेंट वेंचर कैपिटलिस्ट फॉर्म है वो आपके आइडिया को और रिफाइन करती हैं और आपके फिजिबिलिटी एनालिसिस और बिजनेस प्लान बना के देती हैं। तो अब रिलेटिवली इजी हो गया है पहले के नस्बत फिजिबिलिटी, बिजनेस प्लान और बिजनेस को स्टैब्लिश करना बिकॉज ऑफ डिफरेंट वेंचर कैपिटलिस्ट फॉर्म्स। सो दिस इज द एंड ऑफ द चैप्टर। सी यू अगेन विद अनदर लेक्चर। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।